नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं अक्षय जाखड़ और आपका मेरे पावर स्ट्रोक ट्रैक्टर्स चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान भाइयों, आज हम परफॉर्मेंस चेक करेंगे 4455 पावर ट्रैक की। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर कर देना, कमेंट कर देना। तो वीडियो को देखते रहिए एंड तक। किस प्रकार की परफॉर्मेंस है इस ट्रैक्टर की। 55 HP का ये ट्रैक्टर है, 4 सिलेंडर पावर ट्रैक का।